الله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں کچھ مدت کے لیے پیدا کیا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ ہم نے زندگی اور موت کو پیدا کیا ہے. زندگی اور موت یہ اللہ کی مخلوق ہے جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے. پہلے یہ ایگزسٹ نہیں کرتی تھی جب کچھ نہیں تھا, کیونکہ اللہ کے لیے زندگی اور موت کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. وہ الحی القیوم ہے, وہ شروع سے ہے جب کچھ بھی نہیں تھا اور وہ آخر تک ہوگا. هو الاول فليس قبلك شيء, وہ تب سے ہے جب کچھ تھا ہی نہیں, اول سے بھی پہلے سے ہے وہ. هو الاخر فليس بعدك شيء, اور وہ آخری ہوگا کہ جس کے بعد کچھ نہیں ہوگا. تو اللہ نے زندگی اور موت کو اور اس سارے نظام کو پیدا کیا, لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, کہ وہ جانے کہ تم میں سے بہترین عمل کون کرتا ہے. اور پھر اس دنیا کو ہمارے لیے فتنے کا باعث بنا دیا, اس کی چمک دھمک, اس کی لائٹس, اس کے جاہو جلال اور اس کی جو اٹریکشنز ہیں ہمارے لیے فتنے کا باعث بنا دیں, کہ دیکھیں کہ کون ان بتیوں کو دیکھ کے ان کے پیچھے چل پڑتا ہے, یہ کون فوکسڈ ٹریک ہے جو ہم نے اس کو مشن اور ویژن دیا اس پہ چلتا ہے. میں نے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو دیکھی, مجھے بڑی انٹرسٹنگ لگی. اٹ واز بائی نان مسلم, لیکن اٹ واز ویری فیسینیٹنگ, اور اسلام کا جو کانسیپٹ ہے اس پہ بہت فٹ ہو جاتی. اور اس کے لیے میں یہ آج ایک تھریڈ سی لایا ہوں, یہ آپ دیکھ رہے ہیں تھریڈ. امیجن دس از ٹائم لائن, یہ ہماری زندگی کی ٹائم لائن ہے. اور امیجن کریے یہ تھریڈ یہاں پہ ختم نہیں ہو رہی, بلکہ یہ اتنی لمبی ہے کہ شاید اس دنیا کے 1 کروڑ چکر لگا لیا ہے اور نہ ختم ہونے والی سیٹ ہے. اینڈ دس از ٹائم لائن. یہ جو ریڈ پورشن ہے یہ ہماری اس دنیا کا ٹائم لائن ہے, یہ ہم نے جو ٹائم اپنی اس دنیا میں گزارنا ہے یہ اس کا ٹائم ریپرزینٹ کرتا ہے. ہم یہاں پیدا ہوئے اور ہم نے یہاں مرنا ہے, اور یہ موت کے بعد کا سفر ہے جو کہ کبھی نہ ختم ہونے والا ہے. اب ہم کرتے کیا ہے کہ ہم زندگی اپنی یہاں شروع کرتے ہیں, یہاں ہمیں کچھ سمجھ آتی ہے, اور ہم ساری زندگی اپنی لگا دیتے ہیں کہ میں اس جو یہ پورشن ہے اس میں میں اپنی کچھ لائف کمفرٹیبل گزار لوں. کمپرومائزنگ آن آل دس وٹ از ہیڈ آف اس, اپنی اس سب کو ہم بھول کے بس یہ جو ٹائم ہے جو میں نے یہاں پہ گزارنا ہے اس کو میں اچھی طرح گزار لوں, اس پہ میں تھوڑا سکون کر لوں, اس پہ میں عیاشی کر لوں اور اس پہ میں خوش ہو جاؤں. ہم اپنی ساری زندگی کو اس ٹائم کی خوشی میں گزار دیتے ہیں اور اپنی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی پہ کمپرومائز کر لیتے ہیں. دس از آ ریئلٹی. لیکن جو لوگ اپنی اس زندگی کو ڈسپلن ہو کے, یہ جو تھوڑے سا ٹائم ہے یہ والا, مے بی 60 ایئرس, مے بی 50 ایئرس, کچھ لوگوں کے لیے 70 ایئرس ہے, اینڈ دس ریپرزینٹ مے بی 100 ایئرس and 200 years and 300 years and 50,000 years and then ہمیشہ ہمیشہ کی جنت یا ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم. ہم لوگ اس ٹائم میں اپنے اس پورشن کو انجوائے کرنے کے لیے اپنے اس سب کو کمپرومائز کر رہے ہیں, ناٹ ریئلائزنگ کہ یہ جو ہے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى, یہ جو یہ بہت بہتر ہے اس سب سے. اور یہ تو صرف ٹیسٹ تھا جس کو ہم نے گزارنا تھا صبر کر کے, برداشت کر کے, لیکن ہم اسی کو دنیا سمجھ کے بیٹھ گئے اور زندگی سمجھ کے بیٹھ گئے اور یہیں بھی گزار دیا. اور جب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں, آپ تو مولوی ہیں یا دین پہ چل رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس ٹائم کو انجوائے نہیں کر رہے, آپ بے وقوف شخص ہیں. اور ہم کہتے ہیں کہ سبحان اللہ, تم صرف اس ٹائم کو انجوائے کرنے کے لیے اس سب کو کمپرومائز کر رہے ہو. وی ہیو دس ٹو انجوائے, اور اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے, جو اللہ کے پاس چلا گیا وہ باقی رہنے والا ہے. امام مالک رحمہ اللہ موطا لکھ رہے تھے اپنی موطا, حدیث کی کتاب,
तो उनसे लोगों ने कहा कि आप वाता क्यों लिख रहे हैं, इतने सारे लोगों ने अपनी अहदीस कुतुब लिखी है, हर बंदा हर मुहदीस लिख रहा है, आप भी लिख रहे हैं। तो उन्होंने कहा मा कान लिल्लाह बाकिया, जो अल्लाह के लिए किया जाता है ना वो बाकी रहता है। तो मैं लोगों के लिए तो नहीं कर रहा, मैं अल्लाह के लिए कर रहा। और आज मौता बिन मालिक अहदीस की किताब में सबसे फेमस किताब है, क्यों? क्योंकि इखलास था उसमें और अल्लाह के लिए किया गया था। तो मा कान लिल्लाह बाकिया, जो इस टाइम अल्लाह के लिए किया जाए ना वो हमेशा बाकी रहने वाला है, और जो इस टाइम में किया जाए इसी कुछ टाइम फ्रेम को एंजॉय करने के लिए वो ही खत्म हो जाना है, जाने वाला है। और जब मौत आएगी, उलमा कहते हैं द पीपल आर स्लीपिंग दे विल वेक अप व्हेन दे विल डाई, इस टाइम उनकी आंखें खुल जाएंगी। ओ तेरी खैर, ये क्या कर दिया, माली हाजल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा इल्ला अहसाहा, ये कैसी किताब पकड़ा दी उन्होंने, ना इसमें कुछ छोटी से छोटी चीज ना बड़ी से बड़ी चीज छोड़ी गई है। लोग कहेंगे इस टाइम कॉल रब्बि रजिउन लअली अअमल सालिहन फीमा तरक, या अल्लाह वापस भेज दे, या अल्लाह हम रिक्वेस्ट करते हैं, हम चीखते हैं चिल्लाते हैं मिनते करते हैं, वापस भेज दे लअली अअमल सालिहन फीमा तरक, कि जो हमने छोड़ दिया माल काश हम वो करके आएंगे, एक दफा और चांस देते। लेकिन फिर कोई आता नहीं है। अगर किसी को चांस मिलता और कोई वापस दुनिया में आता तो अल्लाह के नबी होते, लेकिन किसी को चांस नहीं मिला, जो चला गया वो चला गया। जिसने ये टाइम गुजार दिया, जो एक दफा इससे गुजर गया वो वापस कभी भी नहीं आएगा। और ये टाइम एक बहुत बड़ा मौका भी है इस सब को कमाने के लिए, और एक बहुत बड़ा धोखा भी है। अगर हम धोखे में पड़ गए तो ये सब हाथ से निकल जाएगा और हमेशा हमेशा की बर्बादी है। लेकिन जो लोग जिन्होंने इस टाइम में अपना अपने आप को समझ लिया और अपने मकसद को समझ लिया वो कामयाब हो जाएंगे। एंड दीज आर द पीपल हु फॉलो द रोड विच इज लेस ट्रेवल्ड। हमारा जो आज का टॉपिक है, द टॉपिक इज रोड लेस ट्रेवल्ड, कि वो सड़क जिसपे कम लोग चले। अल्लाह के नबी ने फरमाया बदल इस्लाम गरीबन वैसा यऊदु गरीबन कमा बदा। इस्लाम शुरू हुआ था एक गरीब चीज से, एक स्ट्रेंज चीज से, वैसा यऊदु गरीबन कमा बदा, और वापस वो पलट जाएगा उस अपनी स्ट्रेंजनेस पे, उस गुरबा पे, कमा बदा जिस तरह वो शुरू हुआ था। फतूबा लिल गुरबा, सो ग्लैड टाइडिंग्स टू द स्ट्रेंजर्स। और कुछ तो लोगों ने कहा कि तूबा एक जन्नत की वादी है, वो सिर्फ उन लोगों के लिए बनाई गई है जो वाकई में स्ट्रेंजर्स हैं। हम लोग समझते हैं हमारा स्ट्रेंजर होने का कॉन्सेप्ट ये है कि अगर मैं किसी मॉल में दाढ़ी रख के चला जाऊं तो आई एम अ स्ट्रेंजर, या कोई खातून अगर निकाब पहन के चली जाए जहां पे कभी निकाब नहीं पहना गया तो एंड शी इज लुकिंग लाइक एन एजेंट और समथिंग, पीपल थिंक शी इज अ स्ट्रेंजर एंड शी इज थिंकिंग आई एम अ स्ट्रेंजर। अपीयरेंस में स्ट्रेंज होने को हम स्ट्रेंजर समझते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी ने और सहाबा ने इस गरीब या गुरबा का जो मतलब है उनकी नजर में काफी प्रोफाउंड था ये। इट वॉज नॉट जस्ट अबाउट लुक्स, इट वॉज मच मोर देन दैट। और वो अल्लाह के नबी के दौर में शुरू नहीं हुआ था, ये उनसे कुछ पहले भी था। अल्लाह के नबी ने जब नबूवत का दावा नहीं किया था, वो मक्का में थे, तो एक बंदे थे, इनका नाम था जैद बिन आमिर बिन नुफैल। जैद बिन आमिर बिन नुफैल ये अरब में से थे, ये अल खताब जो थे ये इनके ताया थे, जो उमर बिन खताब के वालिद हैं। उमर बिन खताब वाज हिज कजन, और इनके बेटे जो थे जो कि बाद में पैदा हुए और बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल किया वो थे सईद बिन जैद। नाम सुना सुना लग रहा है। 10 अशरफ मुबशरीन कौन है? अबू बकर सिद्दीक, उमर बिन खताब, उस्मान बिन अफान, अली बिन अबी नबी तालिब, अब्दुल वहाद बिन औफ, अबू उबैदा बिन जर्राह, साद बिन वकास, तल्हा बिन उबैदुल्लाह, जुबैर बिन अलवाम और सईद बिन जैद इनके बेटे। अल्लाह के नबी की जिंदगी में से बहुत सारी रवायात मिलती हैं, और स्पेशली जो उम्मुल मोमिनीन है अस्मा बिन अबी बकर, उन्होंने बहुत सी रवायात नकल की है इनके बारे में। ये कभी भी उन्होंने अपनी जिंदगी में ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं पढ़ा, ना इस्लाम कबूल किया, जैद बिन आमिर बिन नुफैल ने। लेकिन अल्लाह के नबी ने इनको देखा और इनकी तारीफ बयान की और इनको प्रेज किया। ये उन लोगों के ग्रुप में से थे जिन्होंने कभी भी इस्लाम से पहले और नबूवत से पहले शिर्क नहीं किया था, और शिर्क को भी एक्सेप्ट भी नहीं किया था।
इनको ये कॉन्सेप्ट इनके जहन में आता ही नहीं था कि अल्लाह के अलावा इन बुतों की पूजा हो ही नहीं सकती। उनमें से कौन लेते, वर्का बिन नौफल, ये उन लोगों में से थे जिन्होंने बुतों की पूजा नहीं की, अब्दुल्ला बिन जहाश, उबैदुल्ला बिन जहाश, अब्दुल्ला बिन कुहाफा, ये कौन थे, अब्दुल्ला बिन कुहाफा, अबू बकर सिद्दीक का नाम अब्दुल्ला बिन कुहाफा है। अबू बकर तो उनकी कुनिया थी, इनका जो असल नाम है वो अब्दुल्ला, और इनके वालिद का नाम क्या है, कुहाफा, ठीक है, अबू कुहाफा, तो इनका नाम था अब्दुल्ला बिन कुहाफा, अबू बकर सिद्दीक। इन्होंने भी, अबू बकर सिद्दीक ने भी कभी अपनी जिंदगी में दौरे जाहिलियत में भी बुतों की पूजा नहीं की। इनके वालिद अबू कुहाफा रदिल्लाहु अन्हु ने इनको बोला कि जब वो इस्लाम में नहीं थे, बोला कि तुम बिल्कुल सेटल नहीं होते अपने खुदाओं के साथ, तो कमरे में इनको रखा और अपने एक बुत को भी रखा और कहा कि बात करो इनसे, एंड मेक सेटलमेंट्स, वर्शिप करो इनकी, यू नीड टू वर्शिप हिम। और अबू बकर रदिल्लाहु अन्हु उनसे देखने लगे और बात करने लगे और कहा कि नथिंग इज कमिंग आउट फ्रॉम यू, ना तो मेरा जवाब दे रहे हो, ना तो मेरी मदद कर सकते हो, बल्कि तुम तो अपनी मदद भी नहीं कर सकते, सो तुम्हें, मुझे तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। तो अबू बकर सिद्दीक ने भी कभी, लेकिन दिस गाय ज़ैद बिन आबिर बिन नुफैल वाज ऑन नेक्स्ट लेवल। अल्लाह के नबी जब नबी नहीं थे, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला थे, तो अरब के फेस्टिवल्स में पार्टिसिपेट करते थे, लेकिन किसी भी ऐसी रिचुअल में पार्टिसिपेट नहीं करते थे जो कि गैर शरई होता या ऐसा होता। तो एक दफा अल्लाह के नबी खुद जिक्र करते हैं एक वाक्य का, कहते हैं कि हमें जब भी कोई ऐसा गोश्त या ऐसा खाना दिया जाता जो अल्लाह के नाम के अलावा किसी पे कुर्बान किया जाता, तो हम उसे इनकार कर देते। तो एक दफा मीट हमें सर्व किया जा रहा, मुझे दिया तो मैंने कहा नहीं, मैं ही लूंगा जो चीज़ अल्लाह के नाम पे नहीं है। तो जब अब्दुल्ला, जब ज़ैद बिन आमिर के पास आया वो मीट, तो उन्होंने, वो खड़े हो गए और अलल ऐलान कहने लगे कि तुम कैसे अल्लाह के अलावा किसी के नाम पे कुर्बान कर सकते हो, जबकि वो अल्लाह ही है जो कि बारिश नाजिल करता है, वो अल्लाह ही है जिसने इसको पैदा किया था, और ये अल्लाह ही है कि जिसने इसके लिए वेजिटेशन उगाई, तो तुम लोग कैसे अल्लाह के अलावा इन बुतों की पूजा करते हो और इन बुतों के नाम पे सर्व करते हो। तो इनको जो ताया थे अल खताब, वो बहुत स्ट्रिक्ट और हार्श इंसान थे। ही वॉज द फर्स्ट मैन, और ये हमेशा सबसे आगे होते थे इनको मारने में, अल खताब। और इनको जब ये इन्होंने बात की तो इनको पकड़ा, ही पंच्ड इन हिज फेस, ही किक्ड हिम, ही थ्रू यू नो स्पिट ऑन हिम, और कहा कि तुम निकल जाओ यहां से, तुम हम में से नहीं हो, यू आर अ डिसग्रेस फॉर अरब्स एंड आवर लॉर्ड, तुम निकल जाओ यहां से। और हमेशा इस तरह मारा करते हैं, लेकिन ज़ैद बिन आमिर हमेशा रब की तौहीद बयान करते हैं। और सुभान अल्लाह, एक दफा एक इंसिडेंट हुआ जिसमें असमा बिनत अबी बकर रिवायत करती हैं कि ज़ैद बिन आमिर एक दफ़ा जब इनको देख रहे थे कि वो बुतों की पूजा कर रहे थे, तो काबे के खिलाफ के साथ चिमट के कहते हैं कि वल्लाही नो वन ऑफ यू इज अपॉन द दीन ऑफ इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक्सेप्ट मी, तुम में से कोई भी इब्राहिम के दीन पे नहीं है मेरे अलावा। और कहते हैं वो आउट ऑफ एरोगेंस एंड बोस्टिंग नहीं कह रहे थे, बिकॉज़ ही वाज स्प्रेडिंग तौहीद कि ये दीन इब्राहिम नहीं है जिसको तुम दीन इब्राहिम समझते हो, ये कुछ और है, सो कॉल इट एनीथिंग अदर देन दीन इब्राहिमी। और कहा कि नो वन इज अपॉन यू ऑन द दीन इब्राहिम एक्सेप्ट माय सेल्फ। और कहती है, शी नरेट्स एन इंसिडेंट, इसी में कहती है कि इसके बाद उन्होंने कहा, व्हिच इज वेरी टचिंग, कहती है कि उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी, वहीं खड़े खड़े अल्लाह से दुआ मांगी और कहा, ओ अल्लाह, इफ ओनली आई न्यू व्हिच वे इज द बेस्ट वे टू वर्शिप यू, आई वुड हैव डन दैट, बट आई डोंट नो, ये अल्लाह अगर मुझे पता होता कि तुझे किस तरह से तेरी इबादत करनी है, तो मैं वो करता रहा, कि मुझे मालूम नहीं है, मुझे पता नहीं है कि तेरी इबादत किस तरह से करनी है। और वो कहा करते थे अक्सर, अल्लाहुम्मा इहदिनी इला मा युर्दीक, या अल्लाह मुझे हिदायत दे दे उसकी तरफ, उस रास्ते की तरफ जो तू चाहता है, जो तू पसंद करता है, जो तेरी मोहब्बत का रास्ता है। और अक्सर ये दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा इहदिनी इला मा युर्दीक। और अल खताब जब भी ये सुनते और उनको फिर मारा, मुंह पे मुक्के मारते, लाते मारते और उन पे थूके फेंकते और कहते, निकल जाओ यहां से, तुम हमारे में से नहीं हो। और हत्ता के ये इतने, इनकी फितरत इस्लाम पे थी कि कोई आयत नहीं सुनी उन्होंने, कोई हदीस नहीं सुनी उन्होंने, लेकिन जब भी अरब जो थे अपनी बेटियों को, जब उनकी कहां बेटी पैदा होती, तो उनको वो क्या करते, किसी के सामने नहीं बल्कि कपड़े में लपेट के उनके चेहरे सुर्ख हो जाते
और मक्का से दूर जाके सहरा में ले जाके उनको खोद के मिट्टी के गड्ढे में डालते और बंद करते हैं। तो इनको इस चीज से शदीद नफरत थी और ये लोगों को पीछा करते हैं और कहते हैं कि तुम इनको मत दफन करो, इनको मुझे दे दो, मैं इसको पालूंगा। और अक्सर की बेटियां जो मान जाते हैं उनकी बेटियां लेते उनको पालते जब तक कि वो बालिग ना हो जाते और उनकी शादी की उम्र तक पहुंचे तो उनकी शादी कर देते हैं। किसी आलिम से नहीं पढ़े, कोई हदीस की किताब नहीं पढ़ी, कोई कुरान की आयत नहीं पढ़ी, लेकिन ही वाज सो मच ऑन द दीन ऑफ फितरा के बेहद हिसाब कोई नहीं। और अल-ख़ताब ने इनको इतना मारा, इतना मारा एक दफा कि ये इनकी जबान बोलना छोड़ गई। ही वाज अनेबल टू स्पीक और लोगों के जुल्म और ज्यादती की वजह से तंग आके ही वेंट टू सीरिया कि मैं शायद वहां के जो जूज एंड क्रिश्चियन है शायद उनसे मैं कोई तरीका सीखूं अल्लाह को इबादत करने का, शायद उनसे मुझे ऑथेंटिक नॉलेज मिल जाए। जैसे सलमान और फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु मुख्तलिफ एरिया में जा जा के ईरान गए, सीरिया गए कि मुझे किसी तरह से हक मिल जाए, ये भी इस तरह से गए। और जब इनको पता चला कि मोहम्मद ने नबूवत का दावा किया है तो फौरन से वहां से निकले और रास्ते में थे व्हेन ही वाज बीइंग एम्बुश्ड एंड ही वाज किल्ड राइट देयर। जब लोगों को पता चला ये वापस आ रहे हैं तो ही वाज एम्बुश्ड एंड ही वाज किल्ड राइट देयर। इनके जो बेटे हैं सईद बिन ज़ैद, उन्होंने अल्लाह के नबी से पूछा क्योंकि वो तो इस्लाम कबूल कर चुके थे और कहा कि या रसूलल्लाह, जब मेरे फादर के बारे में सवाल किया जाएगा और आपको तो पता है मेरे बाप कैसे थे, तो या रसूलल्लाह आप उनके बारे में क्या कहते हैं, वो तो इस्लाम के आने से पहले आपको देखने से पहले ही मर गए। तो अल्लाह के नबी ने कहा क़यामत के दिन अम्बिया के पीछे उनकी कौमें खड़ी होंगी, हर नबी के पीछे अपनी कौम खड़ी होगी। और कहते हैं कि मैं ज़ैद बिन आमिर बिन नुफ़ैल को देख रहा हूँ कि वो अकेला खड़ा होगा एज अ होल उम्मा, एक अकेली उम्मत की तरह। सुभान अल्लाह, दिस वाज हिज फेथ एंड अकीदा इन अल्लाह सुब्हानहू व तआला, बिकॉज ही वाज एक्चुअली ऑन द दीन ऑफ इब्राहिम, लेकिन वो जानते नहीं थे कि अल्लाह किस तरह बात करनी है और सारी जिंदगी तौहीद प्रीच करते रहे। और ही वाज सो स्ट्रॉन्ग एज अ प्रीचर एज अ ह्यूमन बीइंग कि अल्लाह के नबी ने कहा कि क़यामत के दिन तमाम उम्मतें अपने अंबिया के पीछे खड़ी होंगी और ज़ैद बिन आमिर अकेले खड़े होंगे, ही विल बी अ मैन एज एन उम्मा। सुभानअल्लाह, ये होते हैं स्ट्रेंजर्स, दिस इज द प्रोफाउंड मीनिंग ऑफ बीइंग स्ट्रेंज। वी टॉक अबाउट प्री प्रेशर कि हम पे लोगों का प्रेशर है, हम लोग किस तरह से गुजारा करें। सुभानअल्लाह, हम तो मुसलमान मुल्क में मुसलमान एक एनवायरमेंट में रह रहे हैं, हमारे पे क्या प्रेशर, दिस इज पीयर प्रेशर कि जब आपके अपने आपका इनकार कर दें, आपको लाते मारे मुक्के मारे और आपको जलील करें और कहें कि यू आर डिसग्रेस फॉर दिस अरब ट्राइब और आपको उस एरिया से निकाल दें, हत्ता कि आपको निकलना पड़ जाए, दिस इज पीयर प्रेशर एंड दिस इज द रियल मीनिंग ऑफ गुरबा, दीज आर ट्रू गुरबा। और सवाल है जिसे कहते हैं ना कि ओनली डेड फिश गो विद द फ्लो, हम लोग आजकल मरी हुई मछलियों की तरह बन गए हैं, जहाँ की हवा चली वहाँ चल पड़े, ना देखा कि इस्लाम की वैल्यूज़ क्या हैं, ना देखा कि जिस रब ने हमें इतनी नेमतें दी हैं उसका तकाजा क्या है हमसे, बस जहाँ की चली वहीं की चल पड़े, कोई अपनी सोच नहीं, कोई अपना किरदार नहीं, लोगों की बातों में आके लोगों के तानों से उनके दब के अपने दीन पर कॉम्प्रोमाइज़ करना शुरू कर देते हैं, अपने लिविंग बिहेवियर्स पे, अपने रहन सहन के तरीके पे, अपने चेहरे पे, अपने लिबास पे हम लोग बिल्कुल ही छोड़ देते हैं, जैसे दीन तो किसी की विरासत भी नहीं है। द फर्स्ट थिंग वी थ्रो अवे इज दीन, कि चलो ये तो आने जाने वाली चीज़ है, बचपन से मिला ना, कभी हमने इसकी कदर नहीं की और ना इसके बारे में कभी इल्म सीखा है। इब्न क़य्यिम जौज़ी रहमहुल्लाह कहते हैं कि द ट्रू मीनिंग ऑफ ग़रीब इज ला उरीद इल्ला अन उरीद ला युरीद, कहते हैं कि सुभानअल्लाह जो असल स्ट्रेंजर होते हैं जैसे आई डोंट डिजायर एक्सेप्ट टू डिजायर व्हाट ही डिजायर्स, मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, सिर्फ मेरी ख्वाहिश वही है जो उस मेरे रब की ख्वाहिश है कि मैं उसकी रब की ख्वाहिश पे चलूं। दिस इज द ट्रू मीनिंग ऑफ गुरबा। और उनको कैसे हिदायत मिली इस अमल की तरफ के बच्चों को दफन नहीं करना और सिर्फ एक अल्लाह को पुकारना है, जबकि वो दीन नहीं था, जबकि कुरान नहीं था। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो लोग मेरे रास्ते की तरफ कोशिश करते हैं, जिद्दोजहद करते हैं, स्ट्राइव करते हैं, हम उनको रास्ता दिखा देते हैं। लोगों को कहते हैं सुना है कि देखे ना अल्लाह ताला
जब हिदायत देगा तो हम चल पड़ेंगे, पहला कदम हमारी तरफ से उठेगा तो अल्लाह हिदायत देंगे। देयर शुड बी समथिंग व्हिच विल ट्रिगर द रहमत ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। बंदा कुछ तड़प तो दिखाए। सुकरात को जानते हैं, सोक्रेटिस को? सोक्रेटिस अपने इलाके का बड़ा दाना शख्स माना जाता था और लोग बड़ा उसको समझते थे कि ये बड़ा दाना और अकलमंद शख्स है। उसके पास, वो दरिया के किनारे बैठा हुआ था, उसके पास एक शख्स आया और कहा कि सुकरात मुझे अपना सारा इल्म दे दे, जो तेरे पास से मुझे दे दे। तो सुकरात ने क्या किया, उसको पकड़ा उसके बालों से और पानी के अंदर दे दिया। वो चीखे मारने लगा, हाथ मारने लगा कि उसका मुंह पानी के अंदर था। हत्ता के 30 सेकंड गुजर के, 40 सेकंड, 50 सेकंड के वो बिल्कुल बेहोश होने लगा, तो सुकरात ने उसका मुंह निकाला। तो उसने कहा कि तुझे तो मैं बड़ा दाना शख्स मानता था, बड़ा अकलमंद मानता था, ये तूने क्या हरकत की है? तो सुकरात ने कहा कि जितनी तड़प तेरे अंदर हवा की थी जब तू उस पानी में था, इतनी तड़प तेरे अंदर इल्म की पैदा हो जब जिस दिन हो जाए उस दिन मेरे पास आ जाना, मैं तुझे अपना सारा इल्म दे दूंगा। द लेसन ही वॉन्टेड टू टीच दिस मैन वॉज के द डिजायर हैज टू कम फ्रॉम यू, तुम्हारे अंदर से तड़प पैदा होनी चाहिए। और जिस शख्स में अल्लाह से के साथ ताल्लुक जोड़ने की ऐसी तड़प पैदा हो जाए, फिर अल्लाह ताला पीछे तो हटने का सवाल नहीं पैदा होता, बल्कि अल्लाह कहते हैं तुम एक कदम बढ़ाओ, मैं 10 कदम बढ़ाऊंगा। ऐ बंदे तू चल क्या, मैं तेरी तरफ दौड़ के आऊंगा। लेकिन इनिशिएटिव कहां से आएगा? इनिशिएटिव तेरे से आएगा। इनिशिएटिव कदम तूने उठाना है। ऐसा नहीं होगा कि तेरे जो है ना कोई मिरेकल होगा और तेरी अचानक से दाढ़ी होगा कि और तूने पड़गी पगड़ी पहनने का, इमामा पहनने का, और तुझे सारा इल्म आ जाएगा। ये हम कुछ फरिश्ता सामने कहेंगे और कहेंगे कि आज के बाद आप जो है ना शेख इस्लाम है और आप दीन पे आ जाए और अल्लाह ताला आपको कबूल करते हैं। ऐसा नहीं होगा, कभी भी ऐसा नहीं होगा। बल्कि जो अल्लाह ताला हमारी जिंदगी में छोटे मोटे टेस्ट देते हैं, ट्रायल्स देते हैं, वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। हम लोगों को छोटे मोटे ट्रायल्स देते हैं, अल्लाह कहते हैं टेस्ट देते हैं, कभी बीमारी, कभी फाइनेंशियल लॉस, कभी किसी की वफात, कभी करीबी की वफात, कभी कुछ किसी माल का छिन जाना, कभी हाथ पांव का छिन जाना। ये अल्लाह ताला क्यों देते हैं? दून अल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन, बड़े क़यामत के अज़ाब से पहले छोटे मोटे टेस्ट क्यों होते हैं? लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि मेरे बंदे मेरी तरफ पलट आए, उनको एहसास हो जाए कि वो लावारिस नहीं है, उनका कोई रब भी है जो उनको देख रहा है, वो जो मर्जी चाहे करने वाला मामला नहीं है। मुसलमानों के साथ ये मामला नहीं है जो कुफार का मामला है, कुफार के साथ अल्लाह का मुख्तलिफ मामला है। कुफार के लिए अल्लाह फरमाते हैं कि ज़रनी वमन खलक्तु वहीदा, मुझे और उसको छोड़ दें, वजअल्तु लहु मालन ममदूदा वबैना शुहूदा, उस शख्स को मुझे छोड़ दें जिसको मैंने माल दिए और औलाद दी है, उनको मैं देख लूँ कुफार को। ज़रनी वल मुकज़्ज़िबीन उलि निअमा वमाहिलहुम क़लीला, जो झूठ बोलते हैं ना, जो इनकार करते हैं हमारा, उनको छोड़ दें, मेरे साथ उनके मामला है, उनको मैं देख लूंगा क़यामत के दिन, उनको मैंने ढील दी हुई है इस दुनिया में। कुफार को अल्लाह ताला ढील देते हैं इस दुनिया में, उनकी पकड़ नहीं होती, बल्कि उनके नेक काम जो भी खिदमत करते हैं इंसानियत, उनको इसी दुनिया में अजर मिलता है, लेकिन उनके लिए आखिरत में कुछ भी नहीं। लेकिन मुसलमानों के साथ जो मामला है वो ये वाला, वलनुज़ीक़न्नहुम मिन अज़ाबिल अदना दून लज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। हम पकड़ते हैं, आजमाते हैं, टेस्ट देते हैं ताकि इनके गुनाह माफ़ हों और ये पलटें, ताकि बड़े अजाब से बच जाएं। लेकिन जो बेवकूफ़ शख्स, जो अकल का अंधा, इनको भी नहीं समझता और वो फिर भी बहकता चला जाता है, वो भी फिर भी अल्लाह के इशारों को नहीं समझता, इन थपकियों को नहीं समझता कि बेटा वापस आ जाओ, उससे फिर बेवकूफ़ शख्स है कोई नहीं, फिर अल्लाह अल्टीमेटली उसे ढील दे देते हैं कि अब जाओ, तो अब वो सुम्मुम बुक्मुन उम्मिय फ़ौमला यरजून, अब ठप्पा हो गया। लेकिन वो अल्लाह के इल्म में, हमारे इल्म में नहीं है कि कौन किस पे बात मुकम्मल हो चुकी है। तो हमारा काम क्या है? अपने रब की तरफ बार बार वापस पलटना। वल्लज़ीन जाहदु फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि जो हमारी तरफ रास्ता इख्तियार करते हैं, कोशिश करते हैं, हम जरूर ब जरूर उनको हिदायत का रास्ता दिखाते हैं। और ये एक चीज के बगैर नहीं हो सकता, उस चीज का नाम सब्र है। सब्र के बगैर अल्लाह ताला के रास्ते में हम नहीं चल सकते। वस्ताइनु बिस्सब्री वस्सला, कि मेरे से मदद मांगो तो किस तरीके से? नमाज से और सब्र से। अल्लाह के नबी के पास एक दफा औरत आई
कहती या रसूल्ला मुझे फिट्स पड़ते हैं, एपिलेप्सी का दौरे पड़े, मैं क्या, मेरे लिए दुआ मांगे आप। अब ये जायज़ रिक्वेस्ट थी, तो अल्लाह के नबी ने कहा कि मैं तुम्हारे लिए दुआ मांग सकता हूँ और तुम्हें शफा दे देंगे, लेकिन अगर तुम इस मुश्किल पे, इस परेशानी पे सब्र करती हो तो तुम्हारे लिए जन्नत गारंटीड है। द चॉइस इज योर्स। ये भी हलाल है दुआ मांगना और तुम्हें शफा मिल जाएगी, लेकिन अगर तुम सब्र करती हो तो सब्र का अजर चूंकि इतना बड़ा है, इन्नमा युवफ्फा अस्साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब, सब्र करने वालों का अजर बगैर हिसाब किताब के, वो काउंटिंग नहीं होती उसमें पे, तो वो फिर तुम्हारे लिए जन्नत का वादा है। तो उसने कहा या रसूलल्लाह मुझे ये कबूल है, लेकिन बस ये दुआ कर दें कि मेरा जब भी मुझे ये दौरे पड़ते हैं तो मेरा पर्दा खुल जाता है, मेरा सतर एक्सपोज हो जाता है, तो अल्लाह से ये दुआ करें कि मेरा सतर कभी एक्सपोज ना हो। तो अल्लाह के नबी ने दुआ की और उसको फिट्स पड़ते थे और वो उसका सतर कभी नहीं खोला था। एंड शी वॉज फ्रॉम द वुमन ऑफ पैराडाइज। सबर सबर सबर, इस्तकामत पकड़ के रखना। सुभानअल्लाह, सबर करने वालों ने जो सबर किया, इतने इतने जो है ना सहाबा हैं, इमरान बिन हुसैन अपनी जिंदगी, ये वो सहाबी हैं जिनके जिनसे हदीस मरवी है कि अगर तुम खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते तो बैठ के पढ़ो, बैठ के नहीं तो लेट के पढ़ो। और इन्होंने जिंदगी के 30 साल आखिरी अपने बिस्तर पे गुजारे। ये खड़ा तो क्या, ये बैठ भी नहीं सकते थे, हत्ता कि लोगों ने इनके बिस्तर में सुराख करना पड़ा टू रिलीव हिमसेल्फ। इतनी मुश्किल, इतनी परेशानी, अपनी जिंदगी आखिरी 30 साल बेड पे गुजार दिए, उठना मुश्किल था, लेकिन किस तरह सब्र किया, किस तरह कोशिश की। कुछ लोग आए इनके पास और कहा कि वो आए और वो ताजियत करने लगे, तो उन्होंने कहा कि तुम मेरे पास क्यों आए हो। उन्होंने कहा हमें दुख हो रहा है, अफसोस हो रहा है कि अल्लाह के नबी का इतना मुकद्दस सहाबी इतनी मुश्किल में। तो उन्होंने कहा कि मुझे अफसोस मत करो और अपने अफसोस से मेरे सब्र को मत आजमाओ, मुझे बहकाओ मत। और मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ जो मैंने आज तक किसी को नहीं बताई, वो ये कि मेरे इस सब्र करने की वजह से अल्लाह के फरिश्ते मेरे पास आते हैं, वो मुझे सलाम करते हैं, मैं उनके सलाम का जवाब देता हूँ और उनके सलाम को सुनता हूँ, और ये मुझे इस्तकामत देती है चीज इस बीमारी में सब्र करने की वजह से। उरवा बिन जुबैर एक सहाबी है जो कि डमास्कस गए, उनके पाँव में उनको ना गैंग्रीन एक बीमारी है वो हो गई, जो कि सारे जिस्म में फैल रही थी। तो उन्होंने कहा कि हमें आपकी टांग को काटना पड़ेगा, इस तरह नहीं हो सकता, आपके जिस्म में सारा फैल जाएगा, आपकी टांग काटेंगे नहीं तो वरना आपके सारा जिस्म में फैल जाएगी बीमारी। तो उन्होंने कहा ठीक है, तो उन्होंने कहा कि हमें विल हैव टू यूज सम यू नो एनेस्थीजिया, और उस टाइम क्या था, अल्कोहल को किसी चीज़ के साथ मिक्स करके वो एनेस्थीजिया बनाते थे। तो उन्होंने कहा कि मैं कभी भी उस चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर सकता जिसको अल्लाह ने हराम किए मुझ पर, आई विल नॉट यूज इट, और कहा कि मुझे इसी तरह काटो तुम। और जब उनकी टांग को इसी तरह काटा गया तो उनकी आवाज़ सिर्फ की आवाज़ सुनी, ना कुछ उन्होंने बोला ना कहा। और वहां के बादशाह ने कहा कि मैंने इससे ज्यादा, इस बुजुर्ग से ज्यादा सब्र वाला इंसान आज तक नहीं देखा। और जब उनकी टांग को काट के पानी में रख दिया तो उन्होंने अपनी टांग को देखा और कहा कि ए टांग, तुझे पता है खुदा की कसम मैंने तुझसे तेरा इस्तेमाल करते हुए कभी अल्लाह की नफरमानी नहीं की। सुभान अल्लाह, ऐसी बात कौन कर सकता है हमें से कि अपने किसी लिम को देख के हम कहें कि तेरा मैंने आज तक अल्लाह की नाफरमानी में इस्तेमाल नहीं किया तुझे। इतने नेक लोग थे, लेकिन इन पे भी मुसीबतें आईं। और जब वो चलने लगे तो दो लोग उनके पास आ रहे थे और उन्होंने यही बात की कि तुम मेरे पास क्यों आ रहे हो, अगर तुम मेरी ताजियत के लिए या मुझ पर अफसोस करने के लिए आ रहे हो तो मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है, मैं सब्र करने वालों में से। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम तो इसलिए नहीं आ रहे, हम तो इसलिए आ रहे हैं कि आपका बेटा अब्दुल्ला वो घोड़े से गिर के घोड़ा उस पर पाँव रखे और वो हलाक हो गया, वो शहीद हो गया, हम तो ये खबर देने आए हैं आपको। उन्होंने पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन और कहा कि अगर अल्लाह ने मुझे 7 औलाद दी है तो एक ले ली तो क्या हुआ, और मुझे 4 लिम्स दिए हैं, 2 हाथ 2 पाँव, अगर एक ले लिए तो क्या हुआ। और जब वापस मदीना पहुंचे तो लोगों ने पूछा कि आपका सफ़र कैसा रहा, तो उन्होंने सिर्फ एक बात की जो कि हज़रत मूसा ने अपने गुलाम को, यूशा बिन नून को, लकद लकीना
من سفرنا هذا نصبا. No doubt we have suffered through much exhaustion in this journey. It has been a tough journey. और कुछ नहीं था, ये लोगों का पेशेंस था, ये लोग वो लोग थे जो कि वो रबा में से थे, स्ट्रेंजर्स में से थे, इतनी इस्तकामत दीन पे, इतनी मजबूती के साथ चिमड़ के रहे. सो अल्लाह ताला हमें आजमाते हैं, हमें टेस्ट करते हैं, देखते हैं कि हर स्कूल का असूल है, हर इंस्टीट्यूट का असूल है कि आजमाया जाता है, टेस्ट लिया जाता है. स्कूल में कोई ऐसा स्कूल देखा आपने कि सारा साल पढ़ाया और एग्जाम्स ना हो और प्रमोशन हो जाए, या कोई ऐसी एकेडमी देखिए कि जिसमें टेस्ट ना किया जाए फिटनेस का और फिर पास प्रमोट किया जाए. हर चीज का असूल है. अल्लाह ताला भी आजमाते हैं कि मेरा बंदा कितना सच्चा है अपने दावे में. और अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं अहसिब अन्नास अन युतरकू, लोगों ने गुमान कर लिया कि उन्हें हम छोड़ देंगे, उनको हम आजमाएंगे नहीं. अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, कि उन्होंने क्या है कि आमन्ना या रब आमन्ना आमन्ना, हम ईमान ले और हम उन्हें छोड़ देंगे. नहीं, वलकद फतना लजीन मिन क़ब्लिहिम, हमने पिछले लोगों को आजमाया था. फलयअलमन्नल्लज़ीना सदकू, और हमने जाना कि उनमें से सच्चे कौन थे. वलयअलमन्नल्कादिबीन, और हम उनमें से जानेंगे कि झूठे कौन थे. तो अल्लाह ताला लाजमी आजमाते हैं इन मुश्किलों के जरिए कि तुम में से सच्चे कौन है और झूठे कौन. लेकिन हमारी सिचुएशन सुभानअल्लाह कैसी है कि जब भी कोई छोटी प्रॉब्लम आई, कोई क्लेमिटी आई हम पे, फौरन से दीन छोड़ के बैठे कि अल्लाह ताला इतना जालिम क्यों है. नाउज़ बिल्ला, अल्लाह ताला ने मुझे ही आजमाना था, एक मैं ही मिला था आजमाइश के लिए, इतनी बड़ी मुसीबत मेरे ऊपर डाल दी, उसको मुझ पर रहम नहीं आया और इस तरह की बातें की और दीन से हाथ धो बैठे. सुभान अल्लाह. हालांकि हम वो लोग हैं जिन्होंने बचपन में सारा कुरान पढ़ा, दीन पर तरबियत हुई, लेकिन हमारा इतना कमज़ोर ईमान अल्लाह ताला पे कि हम बिल्कुल ही छोड़ के बैठ गए. और ये लोग जो कि जिनकी मैं बात बता रहा हूँ आपको, ये इन्होंने कभी दीन में पैदा नहीं हुए थे, किसी इस्लामी घर में पैदा नहीं हुए थे, इन्होंने बाद में इस्लाम कबूल किया था और चिपड़ गए इस्लाम से और कभी नहीं छोड़ा. फिर ये असल एटीट्यूड और रवैया होना चाहिए. बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु, इन पे तपती हुई सहरा में, तपती हुई रेत पे इनको लिटाया जाता और ऊपर शदीद गरम बोल्डर्स पत्थर इनके ऊपर रखे जाते और उनको आजमाया जाता और विप्स मारे जाते और कहा जाता कि अपने दीन से फिर जाओ, जो तुम एक अल्लाह को पकारते हो मोहम्मद ने ईमान लाया छोड़ दो उसको. लेकिन वो फिर भी कहते अहद अहद, एक अल्लाह, नहीं छोड़ा. आले यासिर, अल्लाह के नबी मक्का के दौर में आले यासिर को और यासिर रज़ियल्लाहु अन्हु को अजाब दिया जा रहा होता, अल्लाह के नबी कहते आले यासिर सब्र करो, बेशक तुम्हारे लिए जन्नत का वादा है लेकिन छोड़ना नहीं इस दीन को. सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हा, कितना आजमाया गया, बूढ़ी सफेद बाल कमजोर हड्डियां, एक पांव एक घोड़े से बांधा गया, दूसरा पांव दूसरे घोड़े से बांधा गया, और अबू सुफयान ने एक नेजे को उनकी शर्मगाह पे रखा और दोनों घोड़े भगा दिए और वो नेजा उनके अंदर चीरता हुआ गया और उनकी उनका जिस्म दो हिस्सों में कट गया, लेकिन दीन को नहीं छोड़ा. ये कुर्बानी दी उन लोगों ने, क्या तारीख लिखी है इन लोगों ने, ऐसी तारीख इंसानियत में नहीं मिलती, इतनी डेडिकेशन, डेडिकेशन टू द कॉज. और हम लोग सुभानअल्लाह, हम पे छोटे मोटे ही मुश्किल क्या आई, कुछ मुसीबत, कोई किसी की वफात क्या हो गई, कोई सेहत क्या खराब हो गई, हम लोग अल्लाह से शिकवा शिकायत के, अल्लाह ये तूने क्या किया मेरे साथ, मैं तो बड़ा नेक था, साले था, वली था, तूने मेरे साथ क्या मामला कर दिया. तो ये सलफ का तरीका रह चुका है जो कि जिनको अल्लाह ने आजमाया और उन्होंने अपने आप को सच्चा साबित किया. इसी तरह से अनफॉर्चुनेटली हम लोग जो हैं, अल्लाह के नबी ने कहा था ना कि बदल इस्लाम गरीबन व सयऊद गरीबन कमा बदा, इस्लाम स्टार्टेड एज समथिंग स्ट्रेंज एंड विल रिटर्न टू समथिंग एज स्ट्रेंज. फतूबा लिल गुराबा, सो ग्लैड टाइडिंग्स टू द स्ट्रेंजर्स. हम लोग सुभान अल्लाह, हमारी ये कैफियत है कि हम लोग जब किसी मस्जिद में जाते हैं, जब किसी दीनी इदारे में जाते हैं या प्रोग्राम में जाते हैं, वहां वी फील स्ट्रेंजर्स. व्हेन वी आर अमंगस्ट मौलवीज, व्हेन वी आर अमंगस्ट हिजाबीज, वी फील गरीब एंड वी फील स्ट्रेंज. डोंट टॉक अबाउट डेथ टू मच, इतनी ज्यादा मौत की बात ना करो, दीन की बात ना करो, आई एम फीलिंग स्ट्रेंज. उमर अब्दुल अजीज के दौर में
वो रोजाना मदीना के उलमा को इकट्ठा करते और कहते कि चलो मौत का जिक्र करते हैं मिलके। रोजाना रात को मदीना के उलमा को इकट्ठा करते और कहते हैं आप मौत का जिक्र करते हैं। और सुभानअल्लाह, वी आर मुस्लिम्स, और हम लोग जब भी मौत का जिक्र आए या जब भी क़यामत का या अल्लाह के अजाब का या जन्नतों का जिक्र आए, हम कहते हैं कि नहीं नहीं बहुत ज्यादा नहीं हो रहा, यू आर जस्ट पुटिंग मी ऑफ, इतना ज्यादा दीन की बात ना करो, आई एम फीलिंग गरीब, यू नो आई एम फीलिंग स्ट्रेंज। हमारा उल्टा मामला हो चुका है उस बिल, एंड वी फील मोर कंफर्टेबल इन अ ग्रॉसरी स्टोर विद लिकर बिहाइंड एंड वेयर, जहां पे आधी नंगे लोग फिर रहे हैं और म्यूजिक चल रहा है, वी फील कंफर्टेबल। वी फील मोर कंफर्टेबल इन अ मॉल एंड मोर कंफर्टेबल इन अ कंसर्ट, लेकिन हम लोग सुभानअल्लाह अजीब फील करते हैं मस्जिद में या किसी चार पांच लोग मौलवी इकट्ठे हो जाए तो हमें अजीब सा लगता है कि यार ये क्या हो गया। हमारा उल्टा हिसाब है सुभानअल्लाह। इसी वजह से आजकल हमारी यूथ, हमारे लोग डिप्रेशन का शिकार है, एंजाइटी का शिकार है। मैं एक जिम जाता हूँ जहाँ पे जो उसके मालिक है मेरे दोस्त हैं, वो बताते हैं कि सुभानअल्लाह यहाँ पे जो ज़्यादातर ख़वातीन और मर्द भी जब वो फॉर्म फिल करते हैं तो द रीज़न द क्लिक और द टिक फॉर ज्वाइनिंग द जिम, जिसमें वेट लॉस लिखा हुआ है, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, फिटनेस लिखी हुई है, तो दे टेक स्ट्रेस एंजाइटी, स्ट्रेस एंजाइटी, स्ट्रेस एंजाइटी, एंड देयर पेरेंट्स आर रिच, दे हैव हाउसेज ऑफ फाइव कैनाल्स इन इस्लामाबाद, लेकिन क्या वजह है इतनी डिप्रेशन, इतना मुश्किल, बस पर्पज नहीं है लाइफ में, अल्लाह से दूरी। वमन अअरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका, जो हमारे जिक्र से दूर हो जाएगा ना उसको फिर हम ऐसी जिंदगी चखाएंगे, मईशतन ज़ंका होती है जो कि टाइट जिंदगी, डिप्रेशन वाली, एंजाइटी वाली जिंदगी। वह नहशरु यौमिल क़ियामत अअमा, और क़ियामत के दिन वो अंधा होकर खड़ा होगा, लेकिन जो अल्लाह के साथ ताल्लुक जिसका मेंटेन होगा वो अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईनुल क़ुलूब, के बेशक अल्लाह के जिक्र में ही दिलों का सकून है। ये वो लोग, और मैं एक बुक पढ़ा था ऑन डिप्रेशन, इट वाज समथिंग डिप्रेशन कॉन्क्वेस्ट समथिंग, जिसपे उस ऑथर ने बड़ी अजीब बात लिखी और विच इज वेरी प्रोफाउंड। कहा कि जो लोग डिप्रेशन सफर कर रहे होते हैं, हम लोग समझते हैं कि पीपल नीड कंपनी, लोगों को सोहबत चाहिए, या अगर जिसके पास कंपनी नहीं है वो डिप्रेशन में चला जाएगा। वो कहते हैं ऐसी बात नहीं है, वो कहते ऐसी बात नहीं है, वो कहते हैं अगर तीन बेसिक चीज़ें हों, तीन चीज़ें हों एक शख्स की लाइफ में, तो एक टाइम आता है कि ही नीड्स नो कंपनी, समथिंग टू लव, समथिंग टू वर्क फॉर, एंड समथिंग टू डू, समथिंग टू लव, समथिंग टू डू, एंड समथिंग टू होप फॉर, विच मीन्स पर्पज। कहते हैं एक शख्स के पास अगर ये तीन पर्पसेस हैं तो वो डिप्रेशन में कभी नहीं जा सकता, बेशक उसी कंपनी हो या ना हो। आप देखिए सुभानअल्लाह, हमारा जो जो इस दुनिया में मकसद बने, किसी एथलीट का मकसद है कि मैं ओलंपिक जीत जाऊं, ये गोल्ड मेडल ले लो, व्हेन ही हैड समथिंग टू डू, और जो उसने अचीव करना था वो कर लिया, नाउ व्हाट ही फील्स, बेजारी, जिंदगी से बेजारी। कोई एक्टर था, उसने कहा मैं ऑस्कर जीतना चाहता हूं, जब उसने वो जीत लिया तो फिर उसकी लाइफ में देयर इज नथिंग टू डू नाउ, जो उसने अचीव करना था वो कर लिया, अब बेजारी और के अलावा कुछ नहीं है उसके पास, सो नाउ देयर इज नथिंग टू डू। जो चीज वो जिससे वो मोहब्बत कर रहा था वो उसने खो दी, वो उसको मिल गई, अब देयर इज नथिंग टू लव। और चूंकि दीन और इस्लाम तो है नहीं लोगों के पास, सो दे हैव नथिंग टू होप फॉर, दे डोंट हैव समथिंग टू होप फॉर, एंड दैट्स व्हाई दे आर किलिंग देमसेल्व्स, कभी अल्कोहल की ओवरडोज से, कभी डिप्रेशन से, कभी क्या। एंड इन द यूके द हाईएस्ट रेट ऑफ सुसाइड इज अमंग्स पीपल दे आर अर्निंग $2,250 अ मंथ, $2,500 अ मंथ, $2,500 अ मंथ, विच इज अ गुड पे, द हायर क्लास, दे आर कमिटिंग सुसाइड इन द यूके। व्हाई? बिकॉज देयर इज नथिंग टू होप फॉर एंड देयर इज नथिंग टू लव व्हेन यू अचीव एवरीथिंग। So have a meaningful life. हर बंदा चाहता है कि मेरी जिंदगी मीनिंगफुल हो, और जब किसी शख्स की जिंदगी में मीनिंग नहीं होता तो वो अपने जिंदगी में घुटन महसूस करता है। हर बंदा चाहता है मैं कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करूं,
इसी तरह से जो लोग सारी जिंदगी जिनका मकसद होता है कि हम कमाएं कमाएं, जब वो रिटायर हो जाते हैं, नाउ दे हैव नथिंग टू डू, नाउ दे सफर, और वो सफरिंग्स क्या होती है कि मेरा कुछ कंपनी, मेरा कुछ करने का काम नहीं है, तो कभी वो तो बाहर निकल गए, या लोगों से मिलना, या लोगों से बस बात, किस तरह कोई कंपनी मिल जाए, किस तरह कुछ करने को मिल जाए, क्योंकि जो करना चाहते थे सारी जिंदगी वो तो कर लिया, रिटायर हो गए, अब कमा लिए पैसे, अब क्या करेंगे? तो नाउ दे स्टार्ट अ न्यू लाइफ ऑफ कंफ्यूजन, कि अब क्या करें, अब क्या शुरू करें, कुछ नया चाहिए शुरू करने के लिए, क्योंकि सारी जिंदगी मकसद था वो तो अचीव कर लिया, अब क्या करें? और वो ऑथर कहता है बड़ी कमाल बात जिसकी तरफ मैं आना चाह रहा था, वो ये कि द मोर यू हैव समथिंग टू लव, जितना आपका लव फॉर समथिंग ज्यादा होगा तो समथिंग टू डू भी आपका ज्यादा बढ़ जाएगा और समथिंग टू होप फॉर भी ज्यादा हो जाएगा। सुभानअल्लाह, आई वॉज रिलेटेड टू इस्लाम। जब व्हेन यू लव अल्लाह सुभानहु तआला to the extent when you don't need anybody, then you have something to do, zyada zyada amal karne ko, usko please karne ko, and something to hope for, which is al-jannah. Aur subhanallah, pe maine Ibrahim alayhi salatu wasalam ki zindagi dekhi, he lived a life of migration, sari zindagi akele tane tanha migration ki zindagi, और सुभानअल्लाह थे कैसे, अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं शाकिरन लिअन उमे, शदीद शुक्रगुजार उन चीजों पे जो हमने नेमतें दी थी उनको, नेमतें बच्चे को ज़िबा करने का उनको हुक्म मिला, बाप ने उनको छोड़ दिया, कौम ने उनको छोड़ दिया, आग में उनको फेंका गया, 80 साल की उम्र में सर्कमसीजन करने का उनको हुक्म मिला, बीवी और बच्चे को एक बैरन वादी में, मक्का की वादी में, जब जहां पे ना दरख्त था ना पानी था, वहां वो छोड़ के आए, सारी जिंदगी अकेले तनहा गुजार दी, लेकिन इब्राहिम थे कैसे, शाकिरन लिअनअमे, शदीद शुक्र गुजार के, अल्लाह तेरी नेमत ही नेमत है, एक सेटिस्फेक्शन की लाइफ, पीस लाइफ की लाइफ, नथिंग टू बी डिपेंडेंट ऑन, सिर्फ डिपेंडेंसी किस पे थी, एक जात पे, और जब उसको दोस्त बनाया तो हम आज भी उनका जिक्र कर रहे हैं, लेकिन जब हम लोगों को दोस्त बनाते हैं और उसको छोड़ देते हैं तो फिर हमारे मरने के बाद हमारे पोतों का हमारा नाम नहीं याद होता, जिक्र तो क्या, बातें तो क्या, हमारा नाम भी याद नहीं होगा पोतों के, तुम्हारे परदादा का नाम क्या था या दादा का नाम क्या था, कहेंगे मुझे नहीं मालूम, अब्बू का नाम पता है। अल्लाह ताला बड़ा कदरदान है, जो अल्लाह ताला के लिए कुछ करता है, हल जजा उल एहसान इल अल एहसान, अल्लाह ताला कहते हैं क्या जो मुझ पे एहसान करे, मुझ पे एहसान क्या है, सुभान अल्लाह, वो अल्लाह ताला, मैं कल कुरान की आयत पढ़ा था कि इन अहसानतुम लि अनफुसिकुम, अगर तुम एहसान करते हो तो तुम अपने नफ्स पे एहसान कर रहे हो, वह इन असातुम, और अगर तुम कुफर करते हो या गुनाह करते हो, फलाहा, तो तुम्हारे अपने आप के लिए, तुम अल्लाह को कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकते हो ना अल्लाह को फायदा पहुंचा सकते हो, तो तुम जो नेकियां कर रहे हो तुम्हारे अपने लिए ही है, तुम्हारे अजर बढ़ रहे हैं, तुम्हारे नेकी के पलरे भारी हो रहे हैं, तुम्हारे लिए जन्नत दर्जात बढ़ा है, अल्लाह ने, अल्लाह को क्या जरूरत है तुम्हारी, अल्लाह तुम्हारा तुम्हारे एक के बदले में लाखों फरिश्ते पैदा करते हैं जो कि ऐसी बात करें जिनकी कोई मिसाल नहीं है। तो हम जो कर रहे हैं वो अपने लिए कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला कितना रिवॉर्ड करता है कि हल जजाउल एहसान इलल एहसान, क्या एहसान का बदला फिर एहसान से नहीं दिया जाएगा, और अल्लाह एहसान का बदला कैसे देगा, अल्लाहु अकबर, अपनी शान के मुताबिक, अपनी कमाल कुदरत के मुताबिक, ये अल्लाह की शान है। तो इफ यू हैव हायर समथिंग टू लव, देन यू विल हैव मोर समथिंग टू डू एंड मोर समथिंग टू होप फॉर, और ये सुभान अल्लाह, इट्स वेरी ट्रू, इट्स वेरी ट्रू, जब आप अल्लाह से शदीद मोहब्बत करते हैं, जो वल्लदीन आमनु अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, जो ईमान वाले हैं अल्लाह से मोहब्बत में शदीद है, तो फिर देयर इज नथिंग कॉल्ड डिप्रेशन, क्यों, क्योंकि आप आमाल करते जाते हो और आपको यही हसरत है कि मैं कम कर रहा हूं, मैं कम कर रहा हूं, कोई लिमिट रीच नहीं करते हो आप, और इस दुनिया में आपको कभी भी जन्नत नहीं मिल सकती, जन्नत मिलेगी मौत के बाद ही, सो देयर इज नथिंग लाइक बेजारी या डिप्रेशन इन लाइफ। इसी तरह से आप सहाबा की जिंदगी को देख लें, ऐसी दे लिव्ड अ मीनिंगफुल लाइफ,
अल्लाह के नबी के उनको रोकना पड़ता था कि बस आहिस्ता आहिस्ता। अब्दुल्ला बिन अमर बिलास, या रसूलल्लाह सही से रात ही बात करना चाहता हूँ, या रसूलल्लाह रोज़ाना रोज़े रखना चाहता हूँ। लेकिन नहीं अब्दुल्ला, कुछ रात का हिस्सा सो, कुछ तहज्जुद पढ़ो, रोज़ाना रोज़े मत रखो, एक दिन छोड़ो एक दिन रखो। या रसूलल्लाह सारा माल सदका में करना चाहता हूँ। काब बिन मालिक ने कहा, सॉरी हाँ काब बिन मालिक ने कहा, खैबर के जब माल मिला सारा माल सदका। लेकिन नहीं नहीं नहीं, कुछ रखो और कुछ छोड़ो, क्योंकि हर बंदा अबू बकर की तरह नहीं है। कुछ माल को रखो और कुछ छोड़ो, ये उनका पैशन। दे हैड सच अ मीनिंगफुल लाइफ। अब्दुल्ला बिन अब्राहिम रात से थे, रसूल मैं कुरान एक दिन में खत्म करना चाहता हूँ, मुझे इजाजत दें। उनका नहीं, कम अज कम तीन दिन में अगर तुमने करना, तुम अपने आप को ओवर एग्जॉस्ट कर लोगे। व्हाई दे वर सो पैशनेट एंड व्हाई दे हैड सो सम समथिंग कॉल्ड मीनिंगफुल लाइफ इज बिकॉज दे हैड समथिंग टू लव। एंड व्हेन दे हैड समथिंग टू लव, जो कि शदीद था अल्लाह की मोहब्बत, दे हैड मोर समथिंग टू डू एंड दे हैड मोर समथिंग टू होप फॉर। अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु, अल्लाह के नबी ने मना किया था कि तुमने उस इलाके में दावत नहीं करनी, क्योंकि तुम्हारे अंदर वो कैपेबिलिटी नहीं है। लेकिन ही वाज़ सो पैशनेट एंड ही हैड सो मीनिंग इन लाइफ कि वो गए वहां पे दावत की और उनको मार पड़ी वहां पे, फिर वापस आए, फिर दावत की, फिर उनको लोगों ने मारा, फिर वापस आए, फिर गए, यू डोंट स्टॉप। और इसी तरह से आप देखें कि सुभानअल्लाह सहाबा की कब्रें मक्का मदीना में कितनी है, हिजाज में कितनी है, 20,000 से भी नहीं कम। हालांकि 1,24,000 सहाबा थे हजरत अलविदा के मौके पे, इतनी कम कब्रें। दे हैड अ मीनिंगफुल लाइफ, दे हैड अ पर्पसफुल लाइफ, इसलिए वो निकल गए अपने पर्पस को अचीव करने के लिए। और किसी की कब्र अजरबैजान में है, किसी के अफगानिस्तान में, किसी कहाँ है किसी कहाँ। मैं भावलपुर में किला दिलावर है उसकी तरफ जा रहा था अपने कजन के साथ, तो एक मुझे कजन ने कहा कि तुझे पता है यहाँ पर भी लोग आते हैं और दूर एक सहाबी की कब्र है यहाँ पे, यहाँ तक पहुंचे गए सुभानअल्लाह। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु और एक सहाबी खुरासान के एरिया तक आए, और जो हदीस है कि उन्होंने 6 महीने तक कसर की नमाज को, क्योंकि बर्फों की वजह से दे कुडंट गो, उनको पता नहीं था कि हमने कल जाना है परसों रास्ता खुलेगा, सो 6 महीने तक नमाजें कसर करते रहे कि शायद कल खुल जाए कल खुल जाए। खुरासान या अफगानिस्तान, क्योंकि जब अल्लाह से मोहब्बत थी तो फिर करने का जज्बा था, तब ये डिप्रेशन की जिंदगी नहीं थी। एंड दिस इज द पाथ ऑफ दोज एंड दिस इज अ रोड विच इज लेस ट्रेवल्ड, जो कि हमें पानी चाहिए अचीव करने चाहिए। इसी तरह से सुभानअल्लाह आप इमाम नबवी को देख लें, इमाम नबवी रहमहुल्लाह ही वाज अ जायंट। उनकी आप किताबें देख लें, रियाज़ुस सालिहीन, अरबईन नबवी जिसे कोर्सेज पढ़ाए जाते हैं, शरह सही मुस्लिम, और कितनी किताबें आप जिस लाइब्रेरी जाए इमाम नबवी की किताबें देखेंगे। ही डाइड एट द एज ऑफ 30s, इतनी यंग एज में ही डाइड एंड ही हैज सो मच वर्क। Why? Because they had meaningful life. They had something to love, which made them something to do, and which made them something to hope for, which was Jannah. ये ज़िंदगी है कमाल की, जिसको अल्लाह कहते हैं, मन अमिल सालिहन मिन ज़िकरिन अव उन्सा वा हुवा मुमिन फलनुहयिन्हु हयातन तय्यबा। जो जिंदगी गुजारेगा, जो नेक अमाल करेगा, चाहे मर्द हो या औरत, और मोमिन हो, तो हम जिंदगी कैसे देंगे उसे, فَلَنُحْيِنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً, बेहतरीन जिंदगी गुजारेगा वो, बेहतरीन जिंदगी किसी ने इमेजिन नहीं की होगी वो आज तक। एंड सुभानअल्लाह, ये जो चीज़ है इसमें से मैं आखिरी एक सहाबी का वाक़या नकल करके ख़त्म करते हैं इस बात को कि अल्लाह के नबी ने कहा कि डू नॉट बिलिटल योर सेल्फ, हमें नसीहत करते हुए कि डू नॉट बिलिटल योर सेल्फ। सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह हम अपने आप को कैसे बिलिटल करते हैं, कैसे जलील करते हैं, ये तो बल्कि तकबर में नहीं आ जाता अपने आप को बड़ा करना। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा अपने आप को हकीर मत समझो, का मतलब ये है कि जब तुम्हारे सामने कोई ऐसा काम किया जाए जिस पर तुम्हारा बोलना या रोकना फ़र्ज बनता था और तुम ना करो कि लोगों की मलामत मुझे फेस करनी पड़ेगी, दिस इज़ हाउ यू बिलिटल योर सेल्फ। और तुम अपने आप को हकीर करते हो कि नहीं मेरे में कैपेसिटी नहीं है, मैं उन लोगों की मलामत से डरता हूँ। और जब क़यामत के दिन तुमसे अल्लाह ताला पूछेंगे कि तुमने क्यों नहीं बोला, तुमने क्यों नहीं रोका उन्हें, तो तुम कहोगे कि यार अल्लाह मैं लोगों से, खशी तो नास कि मैं लोगों से डरता था,
अल्लाह फरमाएंगे कि तुझे मुझसे डरने का ज्यादा हक था, मैं ज्यादा हकदार था इस बात का कि तू मुझसे डरता। सो अल्लाह कहेंगे तू डू नॉट बिलिटल योरसेल्फ। सुभानअल्लाह, समटाइम्स वी मुस्लिम्स वी बिलिटल आवरसेल्फ्स एंड वी डोंट ट्रस्ट आवरसेल्फ्स। व्हाई? आई हैव सीन मेनी मुस्लिम ब्रदर्स कि मैं दाढ़ी रखना चाहता लेकिन मैं नहीं रख पाता। क्यों? क्योंकि मुझे डर है कि मैंने अगर दाढ़ी रख ली तो कहीं मैं काट ना दूं। शैतान ने तुम्हें तुम्हारी नजर में इतना हकीर कर दिया कि तुम्हें अपने आप पर भी एतबार नहीं, इतनी इतनी अपने आप से बेरगबती, इतना अपने आप को ब्रिटल करना कि मैं दाढ़ी रख लूं तो फिर कहीं काट ना दूं, इतना लॉस ऑफ सेल्फ कंट्रोल एंड सेल्फ एफिकेसी। सिस्टर्स जैसे कि मैं निकाब करना चाहती हूं लेकिन निकाब शुरू कर दे तो कहीं उतार ना दूं। सुभानअल्लाह, दिस इज बिलिटलिंग योरसेल्फ, दिस इज नॉट ट्रस्टिंग योर विल पावर, दिस इज नॉट ट्रस्टिंग योर, जस्ट डू इट, जस्ट डू इट। और अल्लाह पे बंदा तवक्कल करे, इससे तो कोई शख्स भी कुछ ना कर सके कि मैं गाड़ी नहीं चला सकता, चलाता हूं तो डर लगता है कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, या मैं बाहर नहीं निकलता कहीं मुझे गाड़ी हिट ना कर ले, या मैं स्कूल नहीं जा रहा कि कहीं मुझे मैं फेल ना हो जाऊं। ये शैतान है जो हमें खौफ दिलाता है और हमें अपनी नजर में हकीर करता है। इसी तरह से सुभानअल्लाह, वी डाउट आवरसेल्व्स जिसमें हमने बात की, एंड वी डाउट अल्लाह सुब्हानहू व तआला। जिस तरह कि कभी कभी जब दीन के रास्ते पर चल पड़ता है तो क्या होता है कि पता नहीं मैं लगा होता हूं कि मुझे अजर मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्या अल्लाह ताला मेरे मुश्किलों में साथ देंगे या नहीं देंगे। सुभानअल्लाह, वी डाउट आवरसेल्व्स एंड अल्टीमेटली वी डाउट अल्लाह सुब्हानहू व तआला कि अल्लाह ताला वाकई में मुझे इसका बदला देंगे या नहीं देंगे। हैव फेथ इन अल्लाह। आजकल यकीन की बहुत कमी है हमें, बहुत शदीद कमी है। लोगों को बोलो कि आप इस्तग़फ़ार पढ़ो, आपके अंदर परेशानी है, आपकी जिंदगी मुश्किलात है, आप तौबा इस्तग़फ़ार करें, अस्तग़फ़िरुल्लाह अल-अज़ीम पढ़ें, अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्लहु वल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह पढ़ें। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला की हदीस है, अल्लाह के नबी ने फरमाया मन लज़िम अल-इस्तग़फ़ार جعل الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب। अल्लाह ताला से हर मुश्किल से निकालेगा, हर गम से आजाद करेगा और वहां वहां से रिस्क देगा जहां से उसने कभी सोचा भी नहीं होगा। लोग कहते हैं कि आप हमें खाने के लिए लुकमे नहीं है, पैसे नहीं है और आप कह रहे हैं इस्तग़फ़ार करो। वो अल्लाह के बंदे, तुम यकीन तो करो तुम्हारे पास इतना माल आएगा कि तुमसे संभाला नहीं जाएगा, यकीन तो करो। इतनी रब पे बेजारी, इतनी रब पे यू नो नॉट ट्रस्टिंग योर लॉर्ड कि तुम्हारा मालिक जिसने कायनात और जमीनों को बनाया, आसमानों को बनाया है, जो कुत्ते और सूर को खाना देता है, वो उस शख्स को नहीं देगा जो उसका जिक्र खैर अपनी जबान पे लाता है? जरूर देगा, यकीन तो करो। एक सलफ में से एक शख्स वो जब भी निकलते तो जेब में हाथ डालते, कभी किसी को माल देते, कभी किसी को माल देते, कभी किसी को माल देते, और उनका जो साथ उनका भांजा था या भतीजा था, उन्होंने कहा कि आप इतना माल खर्च करते हैं, आप गुजारा कैसे करते हैं? उन्होंने कहा मैं जितना लोगों में देता हूँ उससे ज्यादा मैं रब मुझे देता है। वो घर गए, सारा माल इकट्ठा किया और अगले दिन के लिए वो भी लोगों को दे रहे, देना शुरू कर दिया। एक दिन गुजरा, दो दिन गुजरे, तीन दिन गुजरे, तो उन्होंने कहा कि मैंने तो माल दिया है, मुझे तो अल्लाह ने नहीं दिया वापस। उन्होंने कहा बेटा अल्लाह को आजमाया नहीं करते, अल्लाह पे यकीन करते हैं। अल्लाह ताला आजमाने के लिए नहीं है कि वो हम उनको टेस्ट नहीं कर सकते अल्लाह को कि अल्लाह दे रहा हूं। ये यकीन से मिलता है, ये यकीन की दौलत होती है जैसी चीज मिलती है। जिस शख्स को यकीन है उसको मिलेगा, ये गारंटी है। जिसको यकीन नहीं है वो जितना मर्जी माल खर्च करे उसको नहीं मिलेगा। हमारे अंदर यकीन होना चाहिए, अल्लाह ताला दरवाजे खोल देंगे आसमानों से। सो ट्रस्ट अल्लाह सुब्हानहू व तआला, दुनिया के मामलात में भी और आखिरत के मामलात में भी, कि जो अल्लाह के लिए काम किया जाए मा कान लिल्लाहि बाकिया, जो अल्लाह के लिए किया जाए वो बाकी रहता है। एक दफा एक सहाबी जिनका नाम खबाब बिन अरत है, इनको सुभानअल्लाह, ये अरब सहाबी थे और बनू तमीम के थे, ही वाज वेरी नोबल अरब, लेकिन बचपन में जंगों में ये कहीं कैदी हो गए और इनको एज अ गुलाम बेच दिया गया। तो ये घूमते फिरते बेचते बेचते मक्का में ही आ गए, और एक औरत ने जब इनको परचेज किया तो शी वाज शॉक्ड कि अरब बनू तमीम का इतना नोबल ट्राइब का ये किसे गुलाम। खैर परचेज कर लिया और काम लेती रही उसे। जब वो नौजवान हुए तो खवाब बिन अरत ने अल्लाह के नबी की दावत को सुना, और दावत सुनी तो कबूल कर ली। तो इनके जो मालिक थे इनको
बालों से पकड़ के सहरा में घसीटते थे और पिघला हुआ तांबा पीतल इनकी कमर पे डालते कि जो इनकी स्किन को ना जला देता और ख़त्म कर देता, और इनमें जुल्म और ज्यादतियाँ करते और इनको लोहों से मारा जाता, इनके अंदर लोहे घुसाए जाते और ये शदीद इनको टॉर्चर किया गया। तो ये अल्लाह के नबी के पास आए, अल्लाह के नबी ऐसे टेक लगा के काबा से बैठे हुए थे, ऐसे टेक लगा के, या रसूलल्लाह अल्लाह तदउ लना, या रसूलल्लाह आप हमारे लिए दुआ क्यों नहीं करते, या रसूलल्लाह आप हमारे लिए अल्लाह से मदद क्यों नहीं मांगते। तो अल्लाह के नबी ने ना उनके चेहरे पे ना सिम्टम्स देखे कि एज इफ ही इज अबाउट टू लीव और समथिंग, अल्लाह के नबी पता चला कि ऐसी एक भिनक पड़ी कि हो सकता है कि इन पर आजमाइशें ज्यादा हैं। तो अल्लाह के नबी सीधा हुए और गुस्सा आ गया। मैंने कहा खबाब, तुमसे पिछले लोग उनको गढ़ों में डाल के उनके सर पे एरिया फेली जाती, लोहे के आयरन्स फेरी जाती और इनके पूरे जिस्मों को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया जाता, लेकिन वो फिर भी इस्लाम से नहीं हटे। लेकिन तुम लोग वो हो जो जल्दी करते हो, जो जल्दबाजी से काम लेते हो। सुभानअल्लाह, जल्दबाजी, जिस्म पे इनके निशान थे और खड्डे पड़े हुए थे। अल्लाह ने कहा जल्दबाजी ना करो और सब्र करो, और कहा कि जिस दीन को, और उनको देख के कहा कॉन्फिडेंस के साथ कि ऐ खबाब, जिस दीन को मैं लेके आया हूं ना, ये अल्लाह ताला हर उस जगह में इसको दाखिल करेगा जहां पर सूरज की रोशनी पड़ती है और रात का अंधेरा जाता है। वो यदखुलून कुल बैत, और हर घर में दाखिल होगा ये दीन। तो ख्वाब बिन अरद ने कहा ठीक है रसूलल्लाह, क्योंकि जो दीन बुझता हुआ फिसलता हुआ खत्म होता हुआ नजर आ रहा था, अल्लाह के नबी ने कहा यह हर घर में दाखिल होगा जिस दीन में तुम चल रहे हो। तो अल्लाह ने खबाब बिन अरद को लंबी जिंदगी दी, और ये उमर बिन खताब के दौर में भी जिंदा थे, और ये ही अमंग्स दोज कंपेनियंस जो कि लंबी उम्र तक जिंदा रहे। तो चूंकि जो लोग मक्का के दौर में और मदीना के दौर में इस्लाम जिन्होंने कबूल किया था, मक्का के दौर में और शुरू शुरू के थे, इस्लाम में उनकी बड़ी कदर थी। जैसे एक जिब्रील अलैहिस्सलाम आए ना अल्लाह के नबी के पास, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह आप में से सबसे अजीज़ और मुकर्रब लोग कौन है, उन्होंने कहा बदरी सहाबा जिन्होंने बदर में शिरकत की थी। तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह आसमानों में भी जिन फरिश्तों ने बदर में शिरकत की थी वो सबसे अजीज़ और नोबल है। तो इस्लाम में जो लोग पहले आए और दीन पे अमल किया वो मुकर्रब है। जैसे उमर बिन खत्ताब के पास अक्सर ये बैठे होते ना कि अबू सुफियान बैठा होता, यहाँ साहब हनीफ बैठे होते, बड़े बड़े सरदार जिन्होंने लेट इस्लाम कबूल किया। तो जब उनके पास आते ना बिलाल हबशी और सलमान अलफारसी, तो उनको पीछे करते, आप पीछे हो जाएं, बिलाल हबशी और सलमान फारसी आप आगे आ जाएं। तो जब आते ना असहाबे सुफा, तो फिर उनको वो पीछे करते, कहते असहाबे सुफा आप आगे आ जाएं। और जब आते ना बदरी साहबी, शुरू मक्का के दौर के लोग गरीब, लेकिन शुरू में अल्लाह के नबी का साथ दिया, तो उनको पीछे करते हैं और उनको आगे करते हैं। तो अबू सुफियान हद तक वो इतने पीछे चले जाते हैं कि जहां मस्जिद की बाउंड्री होती है और जूते पड़े होते हैं। तो अबू सुफियान ने कहा कि साल बिन हनीफ को कि ये क्या, उमर बिन खत्ताब ने जूतों के पास बिठा दी जबकि हम सरदार हैं। तो उन्होंने कहा कि जिस तरह हम दीन में देर से आए हैं, इसी तरह उमर बिन खत्ताब ने हमें अपने आप से दूर किया, क्योंकि ये लोग दीन से सबकत ले गए, इन्होंने कुर्बानी इनकी ज्यादा दीन में। तो खबाब बिन अरद जो थे ये शुरू शुरू वालों में से थे, इनका एक मकाम था सहाबा की नज़र में, उमर बिन खत्ताब ने रिस्पेक्ट दिया करते और अपने साथ नोबल एक मकाम देते। तो जब इन्होंने ना वो दौर देखा जब इस्लाम का जाहो जलाल था, जब उमर बिन खत्ताब खलीफा थे, कैसर किस तरह के महल, उनके तख्त, उनके कंगन, सोने चांदी के जवाहरात मस्जिद नबी में ढेर हो गए थे, और वो टाइम था जब कंफर्ट का टाइम था मुसलमानों का। तो ये सब देखने के बाद इंसान को खुश होना चाहिए, लेकिन ये रोने पड़ गए और कहने शुरू किया कि मुझे डर लगता है कि जो मेरे साथ सहाबा थे वो तो उन्होंने इस चीज को नहीं देखा, इस शान और शौकत को और कंफर्ट को, लेकिन अल्लाह मुझे दिखा रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि अल्लाह ताला मुझे इस दुनिया में ही मेरे सब्र का बदला दे रहे हैं और शायद आखिर में मेरे लिए कुछ ना बचे।
सुभान अल्लाह, इस चीज को वो देख के सोच रोना शुरू हो गए कि मेरे साथ साले तो दुनिया से चले गए जब इस्लाम मुश्किल हालात है इस्लाम पे, लेकिन सुभान अल्लाह मैं तो इस्लाम का जाह जलाल कंफर्ट देख रहा हूँ, कहीं अल्लाह ताला मुझे ये सब इस दुनिया में दिखा के मेरा अजर है काम कर दे। और वो रोने शुरू हो गए, वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो अल्लाह के रास्ते में कोशिश करते हैं अल्लाह ताला उनको अपने रास्ते पे चला देते हैं और नवाजते हैं। तो ये असल मतलब है बीइंग अ स्ट्रेंजर, और ये वो लोग थे दोज हु ट्रेवल्ड ऑन अ रोड विच वॉज वेरी लेस ट्रेवल्ड। अल्लाह ताला हम सब को भी ऐसे लोगों में से बनाए जो कि इस्लाम के सही मतलब को समझें और उस पर चलें इस्तकामत के साथ, हत्ता के अल्लाह के नबी के साथ हौज़े कौसर पे मिले। और अल्लाह ताला हम सब को इन लोगों के साथ नबीजीन सिद्दीकीन शुहदा सालेहीन के साथ इकट्ठा करें, वहसना उलाइका रफीका, और क्या बेहतरीन कंपनी है इन लोगों की। अल्लाह ताला हम सबको जन्नत फिरदौस में अल्लाह के नबी का साथ दे, अबू बकर सिद्दीक का, उमर खताब का, और ऐसे लोग जिनको अल्लाह ताला जिनसे राज़ी हो गया और जो अल्लाह से राज़ी है उनका साथ दे, और हम मस्कीनों को गरीबों को नाकारों को उनका उनके साथ शामिल कर दें। अल्लाहुम्मा आमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, वतुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम, वसल्लल्लाहु तआला खैरि खल्क़ि मुहम्मद वअला आलिही वसहबी अजमईन बिरहमतिका या अरहमुर रहीमीन।